आपने इम्यूनिटी के बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया, आई थिंक यू हैव रेड इन प्रीवियस टॉपिक्स. कुछ याद है, कुछ टॉपिक्स हुए थे प्रीवियसली? यस और नो? किसी को याद है, किसी को नहीं है, इट्स ओके. बट यू हैव रेड टू और थ्री टॉपिक्स रिगार्डिंग इम्यूनिटी. आज का हमारा जो टॉपिक है, उससे हम जो भी आपने पुराना अपना प्रीवियस जो भी आपने किया है वो हम रिवाइज भी करेंगे, साथ में आपको क्यूमुलेटिव व्हाट इज इम्यूनिटी एंड व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ इम्यूनिटी, इफ यू विल पे अटेंशन इन द क्लास आपका समझ में आ जाएगा. ओके ओके, लेट्स स्टार्ट आवर टॉपिक. सो टुडेज टॉपिक इज इन जनरल इम्यूनिटी. व्हाट इज इम्यूनिटी? इम्यूनिटी क्या होता है? व्हाट इज इम्यूनिटी? एनीबॉडी? पता तो सबको होगा, कुछ आइडिया इम्यूनिटी क्या होता है? इट इज अ डिफेंस मैकेनिज्म. व्हाट इज इम्यूनिटी? इट इज अ डिफेंस मैकेनिज्म अगेंस्ट एनी फॉरेन कंपाउंड, गुड आफ्टरनून, अगेंस्ट एनी फॉरेन ऑर्गेनिज्म. इधर इट कैन बी वायरस, बैक्टीरिया और एनी अदर फॉरेन आर्टिकल. तो व्हाट इज दिस? दिस इज द डिफेंस मैकेनिज्म ऑफ आवर बॉडी सिस्टम. तो आज का जो हम टॉपिक कवर करेंगे, that will be an introduction, types of immunity. Then types of immunity, we have two types of immunity, innate immunity and acquired immunity. Okay, this is the initial immunity introduction. We have two types of immunity in each and every organism body. First is innate. Innate means naturally. Okay, and second is acquired. Acquired means after birth, or we can say after exposure. Okay, that we acquired, that is called acquired immunity. Okay, so what is immunity? Immunity is the ability of the body to protect against all types of foreign bodies like virus, bacteria or any toxic substance. Okay, जो भी हमारी body को defense mechanism जो provide करता है अगेंस्ट एनी जो कि अननेचुरल जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट नहीं है दैट कैन हार्म आवर बॉडी, उसके अगेंस्ट जो भी हमारी बॉडी में मैकेनिज्म होती है वो सारी मैकेनिज्म क्यूमुलेटिव किसके अंदर आती है? आपकी डिफेंस मैकेनिज्म है. ओके, एज इट प्रोटेक्ट अस फ्रॉम डिजीज, इट इज ऑल्सो कॉल्ड डिजीज रेजिस्टेंस. लैक ऑफ इम्यूनिटी ऑल्सो नोन एज ससेप्टिबिलिटी. ओके, लैक ऑफ इम्यूनिटी इट मीन्स इफ यू डोंट हैव द पावर to protect from any toxic element, it means your body is susceptible to that particular element. Okay, that is called susceptibility. Immunity is done by immune system. Okay, agar koi bhi function hota hai, jaise aapne padha liver, it has so many functions, renal, its renal system, it also has so many functions, likewise immune system. System means there will be some organs. Single organ will not form system. System ke liye aapke paas kuch organs hone chahiye. So this is called immune system. It includes bone marrow. Okay, bone marrow is the first organ. Where it is present? Bone marrow hota kahan hai? Inside the bone. Very good. It is, you can say, innermost part of bone matrix, that is called bone marrow. Okay, so this is the first organ. Yahan pe aapka sabse pehle formation hota hai jitni bhi aapki immune cells hoti hai unka. Okay, then you have lymphoid system. Lymphoid system mein formation nahi hota. What happens in lymphoid system? Cells get activated. Okay, cells ka activation hota hai. Okay, immune system isko provide karta hai different types of antigen. Unko dekhe recognize karti ki mujhe is form mein activate hona hai. What the time? Aap log itna late kaise hain? Fast. Okay, then we have thymus and spleen. Okay, these are also come in immune system. Okay, these are some organs. Okay, this is very very important chart. Agar aapko ye chart samajh mein aa gaya, flow chart, to aapko immunity ka concept pata chal jayega. Okay, so what is immunity? We all know what is immunity. It is a defense mechanism. Then we have two types of immunity. So there are two types of immunity, innate immunity and acquired immunity. Innate immunity जो आपको by birth मिलती है, जो naturally किसी भी organism के against आपको
प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, दैट इज एनाटॉमिकल बैरियर्स ऑफ बॉडी, फैगोसाइटिक बॉडी, फैगोसाइटिक बैरियर्स, ब्लड प्रोटीन्स एंड साइटोकाइन्स. इननेट इम्यूनिटी इज नॉट स्पेसिफिक अगेंस्ट पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म और पर्टिकुलर टॉक्सिक एलिमेंट. ओके, ये जनरलाइज इम्यूनिटी होती है. ठीक है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो होती है वो आफ्टर एक्सपोजर होती है. इट इज स्पेसिफिक कि अगर आप किसी एंटीजन या किसी भी टॉक्सिक एलिमेंट के कॉन्टेक्ट में आते हैं उसके अगेंस्ट जो बॉडी को आपको प्रिपरेशन होती है कि हाँ अगर नेक्स्ट टाइम अगर ये एलिमेंट आपके फिर कॉन्टेक्ट में आता है तो आपको इस तरह से फाइट करना है. दैट इज कॉल्ड एक्वायर्ड इम्यूनिटी. इट इज ऑल्सो ऑफ टू टाइप्स, पैसिव इम्यूनिटी एंड एक्टिव इम्यूनिटी. पैसिव इम्यूनिटी अगेंस्ट, अगेन इट इज टू टाइप्स, नेचुरली एक्वायर्ड एंड आर्टिफिशियली एक्वायर्ड. एक्टिव इम्यूनिटी इज ऑल्सो टू टाइप्स, नेचुरली एंड आर्टिफिशियली एक्वायर्ड. ओके, अगर आपको इन सब इम्यूनिटीज का जो हमने आगे क्लासिफिकेशन किया है, अगर आपको इनका सबका अंदर का मीनिंग पता हो, इट मीन्स यू आर वेल अवेयर ऑफ इम्यूनिटी. फाइन, अब हम इनको वन बाय वन हम इनको डिस्कस करते हैं. फर्स्ट इज इननेट इम्यूनिटी. एज आई टोल्ड इट इज नेचुरल इम्यूनिटी. नेटिव इम्यूनिटी कंसिस्ट ऑफ मैकेनिज्म दैट एग्जिस्ट बिफोर इन्फेक्शन. ओके, इट इज नॉन स्पेसिफिक. इट इज एग्जिस्ट बिफोर इन्फेक्शन एंड आर केपेबल ऑफ रैपिड रेस्पॉन्स टू माइक्रोब्स. ओके, इसका रैपिड रेस्पॉन्स आता है बिकॉज इसमें कोई प्रिपरेशन नहीं होती है कि हमें इस तरीके से और जो भी टॉक्सिक एलिमेंट है इससे फाइट करना है. ये जो भी आपकी बॉडी में फॉरेन एलिमेंट एंटर होता है या एंटर होने की ट्राई करता है उसके अगेंस्ट दिस इम्यूनिटी एक्ट्स. ओके, सो फर्स्ट इज एनाटॉमिकल बैरियर. व्हाट इज एनाटॉमिकल बैरियर ऑफ बॉडी? स्किन, म्यूकस मेम्ब्रेन्स. ओके, सो दीज आर सम एनाटॉमिकल बैरियर्स की आपकी एंट्री. तभी हम बोलते हैं ना कि रॉ एरिया हो गया, इफ यू हैव एब्रेशंस, इरोजंस, तो वो बॉडी पार्ट आपका ज्यादा प्रोन हो जाता है इन्फेक्शन के लिए. ओके, सेकेंड इज फैगोसाइटिक बैरियर्स. देर आर सम सेल्स इन द प्लाज्मा और इन द टिश्यू जो इररेस्पेक्टिव ऑफ द ऑर्गेनिज्म उनकी टेंडेंसी होती है कि किसी भी फॉरेन एलिमेंट को देखा और उसमें कुछ ऐसे सिग्नल हुए कि हाँ दीज आर फॉरेन एलिमेंट, तो उनकी टेंडेंसी होती है उनको फैगोसाइट करने की, या फिर आप बोलो एंगल्फ करके उसको डाइजेस्ट करने की उनकी टेंडेंसी होती है. देर आर सम ब्लड प्रोटीन्स दैट ऑल्सो एक्ट एज इम्यूनिटी. एंड लास्टली इट इज साइटोकाइंस. वॉट इज साइटोकाइंस? साइटोकाइंस आर केमिकल मीडिएटर्स. साइटोकाइंस रिलीज बाय इम्यून सेल्स. दीज आर केमिकल मीडिएटर्स. ये गाइड करता है कि कहां इम्यून सेल्स को जाके कलेक्ट होना है और कहां इनको एक्शन करना है. ओके, सो यू कैन सी स्किन इट एक्ट एज ए मैकेनिकल बैरियर. ओके, एसिडिक एनवायरमेंट ऑफ स्किन, 3-5 pH होती है जनरली स्किन की, ये रिटार्ड करती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को. म्यूकस मेम्ब्रेन ऑल्सो एक्ट एज ए मैकेनिकल बैरियर और एनाटॉमिकल बैरियर. देन फिजियोलॉजिकल बैरियर, टेम्परेचर. ओके, जो हमें फीवर आता है, फर्स्ट इन्फेक्शन का रेस्पॉन्स क्या होता है? फीवर. वाई फीवर क्यों आता है? इट इज बिकॉज ऑफ केमिकल मीडिएटर्स और वॉट वी कॉल्ड अबाउट, अभी हमने बात की थी साइटोकाइंस. ओके, साइटोकाइंस, प्रोस्टाग्लैंडिंस, दे प्रोड्यूस फीवर. फीवर का एक पॉजिटिव इफेक्ट ये होता है कि इतने हाई टेम्परेचर पे मैक्सिमम जो ऑर्गेनिज्म होते हैं दे कैन नॉट सर्वाइव, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो दे जस्ट डिस्ट्रॉय. तो फीवर इज अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म. लो पीएच, यू कैन सी इन स्टमक वी हैव वेरी लो पीएच. इसलिए अगर आपने कोई, अगर आपका इरोडेड स्किन पे अगर कोई ऑर्गेनिज्म आपका एक्ट करता है, इट कैन गेट, आपकी स्किन इन्फेक्ट हो सकती है. बट अगर वही आपने इंजेस्ट कर लिया और बाय फूड अगर आपका वो चला गया तो इट विल डिस्ट्रॉय इन योर स्टमक. ओके, नाउ फैगोसाइटिक बैरियर्स. फैगोसाइटिक बैरियर्स आर सम सेल्स, मैक्रोफेजेस, मोनोसाइट्स. वो किसी भी अगर आपके फॉरेन एलिमेंट को देखती है तो उनकी टेंडेंसी होती है उनको फैगोसाइट करने की. देन इंफ्लामेटरी बैरियर्स. इंफ्लामेटरी बैरियर्स आर सम प्रोटीन्स एंड लिम्फोसाइट्स एंड सॉरी ल्यूकोट्राइन्स एंड सम केमिकल मीडिएटर्स. ओके, नाउ टाइप्स ऑफ इननेट इम्यूनिटी. इननेट इम्यूनिटी स्पीशीज इम्यूनिटी हो सकती है. इट कैन बी रेशियल और इट कैन बी इंडिविजुअल. स्पीशीज मीन्स
आप देखते हैं कोई भी एनिमल का कोई इन्फेक्शन होता है, प्रेजेंट में एनिमल में कौन सा इन्फेक्शन बहुत कॉमनली अभी हो रहा है? काउज में कौन सा हो रहा है? वेरी गुड, लंपी वायरस। तो किसको अफेक्ट कर रहा है? स्पेशली काउज को, नॉट ओनली बफेलो। ठीक है, तो इट मीन्स जो बाकी ह्यूमन स्पीशीज और अदर एनिमल स्पीशीज हैं, दे आर नेचुरली प्रोटेक्टेड बाय दिस वायरस। उनको अगर वो वायरस कॉन्टेक्ट में भी आ जाता है तो हमें हार्म नहीं होगा, क्योंकि ये हमारी स्पीशीज इम्यूनिटी है। समथिंग इज रेशियल इम्यूनिटी। रेशियल मीन्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेसेस है हमारे यहाँ पे। अगर आप ह्यूमंस की बात करें तो कोई इन्फेक्शन किसी और कंट्री में ज्यादा होता है, इंडिया में नहीं होता है। इंडिया में जो इन्फेक्शन एंडेमिक और एपिडेमिक है, दे आर नॉट इन अदर कंट्रीज। सो दिस इज कॉल्ड रेशियल इम्यूनिटी। जेनेटिकली हमें उससे प्रोटेक्शन प्रोवाइडेड है। ओके, थर्ड इज इंडिविजुअल इम्यूनिटी। कुछ लोग की अपनी इंडिविजुअल इम्यूनिटी होती है, वो उनको प्रोटेक्ट करती है स्पेसिफिक इन्फेक्शन से। कुछ लोग का देखा है ना, बहुत जल्दी कोई लोग बीमार हो जाते हैं, तो इट मीन्स उसकी अपने आप में इम्यूनिटी थोड़ी सी वीक होती है। ओके, दीज आर टाइप्स ऑफ इननेट इम्यूनिटी। नाउ कम टू द एक्वायर्ड इम्यूनिटी। जो प्रीवियसली था वो सब नेचुरल था, नॉन स्पेसिफिक था, बिफोर द एक्सपोजर ऑफ पर्टिकुलर आपका ऑर्गेनिज्म था। ठीक है, वो आपको सबको बाय बर्थ लेके आप पैदा होते हैं उसको, दिस इज कॉल्ड एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड मीन्स आफ्टर बर्थ यू जस्ट एक्वायर दिस टाइप ऑफ इम्यूनिटी। दिस इज ऑल्सो कॉल्ड अडप्टिव। अडप्टिव और एक्वायर्ड सेम थिंग होती है। ठीक है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है। इज द इम्यूनिटी दैट इज डेवलप्ड बाय द होस्ट इन इट्स बॉडी आफ्टर एक्सपोजर टू सुटेबल एंटीजन और आफ्टर ट्रांसफर ऑफ एंटीबॉडीज और लिम्फोसाइट फ्रॉम एन इम्यून डोनर। इट मीन्स एक्वायर्ड मीन्स आप उसको एक्वायर करते हो इधर बाय, अगर आपने पर्टिकुलर वायरस या बैक्टीरिया के आप कॉन्टेक्ट में आ गए, इट मीन्स एंटीजन के आप कॉन्टेक्ट में आ गए, या आपने डायरेक्ट उससे रिलेटेड एंटीबॉडीज आपने ले ली। इफ यू रिमेंबर अभी कोविड पीरियड में क्या चल रहा था, प्लाज्मा डोनर्स। ओके, मेडिकल इंस्टीट्यूट वर फाइंडिंग प्लाज्मा डोनर्स। वाई, वॉट वॉज द सिग्निफिकेंस ऑफ फाइंडिंग प्लाज्मा डोनर्स? कि जिसको भी अगर एक बार हो चुका है कोविड, दे कैन एनरोल देयर नंबर और इन केस ऑफ इमरजेंसी वी कैन कॉन्टेक्ट यू। कुछ सुना ऐसा कुछ हुआ था? वाई, बिकॉज जिसको एक बार अगर कोविड हो चुका है उनकी बॉडी में क्या फॉर्म हो चुकी है? एंटीबॉडीज। ओके, उनकी बॉडी में एंटीबॉडीज फॉर्म हो चुकी है और दीज एंटीबॉडीज कैन बी यूज टू ट्रीट अदर न्यू कोविड इन्फेक्टेड पेशेंट। ओके, सो दिस इज कॉल्ड एक्वायर्ड और अडॉप्टिव। इट इज, इसकी क्या क्या स्पेसिफिसिटीज होती है? इट इज एंटीजेनिक स्पेसिफिसिटी स्पेसिफिक। ओके, प्रीवियसली जो हमने इननेट इम्यूनिटी की बात की थी दैट वॉज नॉन स्पेसिफिक, ये वाली हमारी स्पेसिफिक होती है कि पर्टिकुलर एंटीजन। सपोज अगर हमारे पास किसी पर्टिकुलर इन्फ्लुएंजा की एंटीबॉडीज है तो सेकेंड टाइम वो इन्फ्लुएंजा अगर हमारे पास अटैक करेगा तो विल बी सेफ, बट अदरवाइज दूसरे टाइप का अगर वायरस आ गया तो विल नॉट बी सेफ। सो ये एंटीजन स्पेसिफिक होती है। डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी मीन्स देर आर इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ एंटीजन्स इन द एनवायरमेंट। ओके, सो आवर बॉडी हैज द कैपेसिटी टू मेक ईच एंड एवरी टाइप ऑफ एंटीबॉडीज। ओके, दिस इज कॉल्ड डाइवर्सिटी। इम्यूनोलॉजिक मेमोरी आफ्टर फाइटिंग, एक बार अगर आपकी एंटीबॉडीज बन गई, आपने बी सेल टी सेल आई थिंक यू हैव कंप्लीटेड, आपका टॉपिक हो चुका है। तो अगर आपको ध्यान हो तो उसमें क्या था, मेमोरी सेल्स लास्ट में बच जाती है। उनका क्या फंक्शन होता है मेमोरी सेल्स का, कि अगर सेम एंटीजन आपको दोबारा बॉडी में इन्फेक्ट करता है तो ये मेमोरी सेल्स सेम टाइप की मल्टीपल सेल्स बना देती है जो कि वो पर्टिकुलर एंटीजन के अगेंस्ट होती है। दिस इज कॉल्ड मेमोरी सेल्स। सेल्फ और नॉन सेल्फ रिकॉग्निशन आपने प्रैक्टिकल क्लास में सुना होगा, ऑटो एंटीबॉडीज, ऑटो इम्यूनिटी। सो दिस इज सेल्फ और नॉन सेल्फ रिकॉग्निशन। जनरली हमारी बॉडी को ट्रेन किया जाता है नॉन सेल्फ एंटीजन्स के अगेंस्ट की एंटीबॉडीज बनानी है, बट इन केस ऑफ सम डिविएशन डाइवर्जेंस हमारी बॉडी क्या बनाना स्टार्ट कर देती है, सेल्फ एंटीजन के अगेंस्ट, दैट इज कॉल्ड ऑटो इम्यूनिटी। ओके, these are some cells that helps in immunity. T lymphocytes, B lymphocytes. What is T and B lymphocytes?
दीज आर ल्यूकोसाइट्स और व्हाइट ब्लड सेल्स इन द ब्लड. ब्लड में तो टू टाइप्स की सेल्स होती है, आरबीसीज रेड ब्लड सेल्स, सेकेंड वन इज डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स. डब्ल्यूबीसी फाइव टाइप्स की होती है. डब्ल्यूबीसी का क्या मेन फंक्शन होता है? डब्ल्यूबीसी का फंक्शन होता है इम्यूनिटी में. ओके, सो टी लिम्फोसाइट्स आर ऑल्सो व्हाइट ब्लड सेल्स. देर आर टू टाइप्स ऑफ लिम्फोसाइट्स, टी लिम्फोसाइट्स एंड बी लिम्फोसाइट्स. टी लिम्फोसाइट्स का क्या फंक्शन होता है? इट प्रोवाइड सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी. बी लिम्फोसाइट्स का क्या फंक्शन होता है? इट प्रोवाइड ह्यूमरल इम्यूनिटी. अच्छा, हमने बात की थी प्रैक्टिकल्स में मल्टीपल मायलोमा, कुछ आंसर्स थे मल्टीपल मायलोमा कब हाइपर प्रोटीन हाइपर मतलब प्रोटीन आपके प्लाज्मा में इंक्रीज हो जाता है. वन आंसर वॉज मल्टीपल मायलोमा. सो यू कैन सी बी सेल डेवलप्ड इनटू प्लाज्मा सेल. ओके, यू कैन सी हियर इन ब्रैकेट इट इज रिटन बी सेल डेवलप इनटू प्लाज्मा सेल एंड दैट वॉज प्लाज्मा सेल कार्सिनोमा. That is called multiple myeloma. Okay? Dendritic cell. This is also immune cell. Macrophages. It is main phagocytic cells of the tissue. Okay? Neutrophils. Neutrophils also has phagocytic or killing activity of microorganism. Okay? These are some cells. Okay? अब हम थोड़ा सा इसको discuss कर लेते हैं brief में. वंस एपिडर्मल और म्यूकोसल बैरियर ये अगर कॉम्प्रोमाइज हो जाता है कि एक बार फर्स्ट आपके कॉन्टेक्ट में सबसे पहले आपका मैकेनिकल बैरियर्स आएंगे. अगर मैकेनिकल बैरियर को किसी ऑर्गेनिज्म क्रॉस कर लिया तो फिर क्या होता है? आपका जो इंटरनल बॉडी का डिफेंस सिस्टम है वो एक्टिव हो जाता है एंड स्टार्ट एक्टिंग. दैट इज फर्स्ट हमारा जो आता है कॉन्टेक्ट में दैट इज इननेट, क्योंकि अभी हम उसको जानते नहीं है न्यू ऑर्गेनिज्म को. तो हमारा इंडेंट बॉडी सिस्टम सबसे पहले एक्टिव होता है, ये हमारा फंक्शन करता है. इसमें आपके कुछ कॉम्प्लीमेंट सिस्टम होते हैं. इफ यू नो देर आर टू टाइप्स ऑफ कॉम्प्लीमेंट सिस्टम. ये कुछ नहीं होता, दीज आर सम प्रोटीन्स. कॉम्प्लीमेंट हमने जो बोला ना प्लाज्मा प्रोटीन्स एक्ट करते हैं अगेंस्ट इम्यूनिटी. तो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम में कुछ प्रोटीन्स होते हैं, ये आइडेंटिफाई करते हैं कि ये ऑर्गेनिज्म जो है ये न्यू है और इसको हमें टारगेट करना है फैगोसाइटिक सेल्स को. ओके, वो रिकॉग्नाइज करके फेगोसाइटिक सेल को ये मैसेज देते हैं कि इनको आपको एनगल्फ करके फेगोसाइट इसको करना है. ठीक है, तो दीज आर सम कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स. ओके, तो ये कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन इननेट इम्यूनिटी में फंक्शन करता है. द मेन सेल रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस इम्यून सिस्टम आर मोनोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट एंड ग्रेन्युलोसाइट. जो ग्रेन्युलोसाइट न्यूक्लियोसाइट दीज आर ऑल डब्ल्यूबीसीज. ओके, मोनोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स इन्वॉल्व इंक्लूड मोनोसाइट्स एंड मैक्रोफेजेस. मोनोसाइट्स मैक्रोफेजेस दीज आर ऑलमोस्ट सेम. मोनोसाइट्स आपके प्लाज्मा और ब्लड में एक्ट करती है फैगोसाइटिक एक्टिविटी को और मैक्रोफेजेस आपके टिश्यू में फैगोसाइटिक एक्टिविटी परफॉर्म करती है. ओके, दीज आर ग्रेनुलोसाइट्स, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, मास्ट सेल, इओसिनोफिल. ये सब आपकी व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, ये अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करती है इननेट इम्यूनिटी में. ओके, these are some enzymes, lysozymes, cytokines, some bioactive lipids, other molecules. ये सारी irrespective of कौन सा आया है क्या आया है इसके irrespective of all that, इनको बस उस organism को identify करना है कि ये बस foreign है हमारी body के लिए. हमें नहीं पता कौन सा है, HIV है, HBsAg है, influenza है, इसको बस उनको destroy करना होता है. okay? Okay, now you can see this picture. This is mechanism of phagocytosis. You can see here. सबसे पहले आप यहाँ नीचे से देखिए. Bacteria ये contact में आया है, blood में contact में आया है. It get attached to the phagocytic cell. इसका ingestion हुआ है. Ingestion मतलब engulf हुआ है, ये अंदर enter हो चुका है. It will form phagosome. Phagosome के साथ fusion होगा lysosomes का. Lysosomes contain digestive enzymes. So it will form phagolysosome. इसका digestion होगा और digested material जो होगा वो वापस आपके blood में आ जाएगा. That is not harmful. Okay? These I have told you classical pathway होता है, alternative pathway होता है. Classical pathway आपका function करता है acquired immunity में और alternative pathway होता है that helps in innate immunity.
ओके, कॉम्प्लीमेंट का क्या फंक्शन होता है? कॉम्प्लीमेंट पाथवे का मेन फंक्शन होता है कि प्रोटीन आपके फॉरेन पार्टिकल से या उस सेल में जिसमें कि आपने फॉरेन पार्टिकल को एंगल्फ किया है उससे अटैच हो जाता है। अटैच होने के बाद बॉडी को ये सिग्नल मिल जाता है कि इस सेल को हमें डिस्ट्रॉय करना है। ओके, तो इट गिव्स सिग्नलिंग पाथवे कि ये पर्टिकुलर आपको ऑर्गेनिज्म या इस सेल को आपको डिस्ट्रॉय करना है। फाइन, नाउ दिस इज टाइप ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी। आई हैव टोल्ड यू एक्वायर्ड इम्यूनिटी वॉज ऑफ टू टाइप, इधर एक्टिव और पैसिव। वॉट इज एक्टिव? एक्टिव मीन्स आपकी बॉडी में वो ऑर्गेनिज्म आया है, आपने उस एंटीजन को रिकॉग्नाइज किया है, फिर आपकी बॉडी ने ही उसके अगेंस्ट इम्यून सेल्स फॉर्म किए, इधर ह्यूमरल जो कि आपका हो जाएगा बी सेल्स और टी सेल, दैट विल प्रोवाइड सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। इट मीन्स आपको केवल एंटीजन या माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एक्सपोजर हुआ है और आपने खुद ने आगे की सारी प्रोसेसिंग बॉडी के अंदर हुई है, दिस इज कॉल्ड एक्टिव। ओके, एक्टिव का ये बेनिफिट होता है कि एक्टिव लॉन्ग लास्टिंग होती है, इसमें मेमोरी सेल्स प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो इधर अगर नेक्स्ट टाइम भी आपको उसका एक्सपोजर होता है तो आप उसके अगेंस्ट फाइट कर सकते हैं। ठीक है, तो नेचुरली एक्वायर्ड मीन्स व्हाट? नेचुरली एक्वायर्ड मीन्स आपको अगर कोई भी इंफेक्शन या कोई भी डिजीज होती है, ओके, दैट इज नेचुरली आपने बाय नेचर उसको एक्वायर किया है और अपनी बॉडी में पूरी प्रोसेसिंग करके उसके अगेंस्ट आपने टी सेल बी सेल फॉर्म कर लिए कि इन केस नेक्स्ट टाइम, जैसे हम बोलते हैं ना प्रीवियसली, अभी तो चिकन पॉक्स का वैक्सीन आ गया है, प्रीवियसली चिकन पॉक्स का वैक्सीन नहीं था तो हम ये बोलते थे अगर चिकन पॉक्स एक बार हो गया इट मीन्स इट विल नॉट हैपन अगेन। ओके, वाई? क्योंकि चिकन पॉक्स के लिए आपकी बॉडी ने टी सेल बी सेल बना के रख ली है। अब अगर नेक्स्ट टाइम आप उस वायरस के कॉन्टेक्ट में आ भी गए तो वो पुरानी वाली रिमेम्बर करती कि अच्छा ये सेम वाला पहले भी आया था एंड इट स्टार्ट फॉर्मिंग अगेन इम्यून सेल्स। ओके, दैट इज एक्टिव, नेचुरली एक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी। वॉट इज पैसिव? सॉरी, आर्टिफिशियली एक्वायर्ड वैक्सीन। वेरी गुड, आई थिंक वैक्सीन यू हैव कंप्लीटेड, आपका चैप्टर हो चुका है वैक्सीन का। सो वैक्सीन इज अ टाइप ऑफ आर्टिफिशियली एक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी। ओके, तो आप इसमें क्या करते हैं, वैक्सीन देते हैं, वैक्सीन देर आर प्लेंटी ऑफ वैक्सीन। कुछ वैक्सीन हमारे नेशनल प्रोग्राम्स में कंपल्सरी है, कुछ वैक्सीन ऑप्शनल है। वैक्सीन का क्या फंक्शन होता है? वैक्सीन के थ्रू हम बॉडी को इंट्रोड्यूस करते हैं न्यू एंटीजन, न्यू ऑर्गेनिज्म, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में और इन डॉर्मेंट और लेस एक्टिव और यू कैन से लेस टॉक्सिक फॉर्म में हम उसको इंट्रोड्यूस करते हैं बॉडी को, ताकि उसको केवल क्या कर सके, डिजीज नहीं बना कर सके बॉडी में, केवल इम्यूनिटी हमारी बॉडी को प्रोवाइड करे। दीज आर वैक्सीन। ओके, सो दिस इज अ टाइप ऑफ प्रोड्यूसिंग एक्वायर्ड इम्यूनिटी। वैक्सीन से भी जो इम्यूनिटी प्रोवाइड होती है दैट विल बी लॉन्ग लास्टिंग, इसमें भी आपकी मेमोरी सेल्स आपकी बॉडी में कंटेन रहेगी। ओके, सेकेंड थिंग इज पैसिव इम्यूनिटी। पैसिव इम्यूनिटी मीन्स आपकी बॉडी ने कोई प्रोसेसिंग नहीं की, आपकी बॉडी ने कुछ मेहनत नहीं की है, ऊपर से बस आपको इम्यूनिटी दे दिए। सो इट कैन अगेन बी ऑफ टू टाइप, नेचुरली और आर्टिफिशियली इंट्रोड्यूस। पैसिव इम्यूनिटी में आपका क्या आता है? एंटीबॉडीज, डायरेक्ट इंट्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज। सो नेचर में हमें डायरेक्ट एंटीबॉडीज कब मिलती है? बेबीज को। ओके, जब एक बेबी का बर्थ होता है तो जो उसकी मदर में एंटीबॉडीज होती है दैट इज स्पेशली आईजीजी। देर आर फाइव टाइप्स ऑफ एंटीबॉडीज, आपको अगर पता हो तो। ठीक है, आईजीजी ओनली, जो आईजीजी एंटीबॉडी होती है दैट इज केपेबल टू क्रॉस प्लेसेंटा। ओके, सो अगर मदर में कोई भी आईजीजी एंटीबॉडीज प्रेजेंट है वो बेबी को नेचुरली अपनी मदर से मिलती है, बट दैट इज पैसिव। जब तक वो एंटीबॉडीज प्रेजेंट है तब तक बेबी उसके लिए इम्यून है, जैसे ही वो एंटीबॉडीज आपकी डिस्ट्रॉय होंगी, इट ऑल्सो हैज सम हाफ लाइफ, जैसे ही एंटीबॉडीज वो डिस्ट्रॉय होंगी जो चाइल्ड है वो अगेन प्रोन हो जाएगा पर्टिकुलर इन्फेक्शन। सो पैसिव इम्यूनिटी नेचर में मिलती है मदर से, सेकंड मिलती है मिल्क से। अगर ब्रेस्ट फीड करता है बेबी तो कोलेस्ट्रॉल में कौन सी एंटीबॉडीज होती है, सिक्रीटिंग एंटीबॉडीज कौन सी होती है? ए।
IgA is a secreting antibody that a child can get through breastfeeding. Okay, first milk jo hota hai colostrum, it is rich of antibodies, type A antibodies. तो इस तरह से नेचर में हमें पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड होती है. और अगर हम आर्टिफिशियली बात करें तो आर्टिफिशियली देर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ ओके प्लाज्मास आर रेडी अवेयर और वी कैन से देर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ प्लाज्मा वी हैव प्रिपेयर्ड, जिससे कि हमें अगर किसी पेशेंट को डायरेक्ट इन्फेक्शन होता है तो वी कैन गिव लेटेस्ट एग्जाम्पल जो हमने अभी डिस्कस किया कोविड में, जो प्लाज्मा डोनर्स की जो लिस्ट बनाई जा रही थी वो हम क्या प्रोवाइड कर रहे थे, आर्टिफिशियली पैसिव इम्यूनिटी. ओके, आर्टिफिशियली एक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी. ओके, सो दीज आर टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी. व्हाट इज द मैकेनिज्म, बॉडीज इम्यून सिस्टम प्रोवाइड प्रोटेक्शन बाय सिंथेसाइजिंग एंटीबॉडीज और इम्यूनोग्लोबुलिन इन रेस्पॉन्स टू एन एंटीजन. दीज आर आवर टू टाइप्स, प्राइमरी और सेकेंडरी. प्राइमरी मीन्स फर्स्ट टाइम जब किसी भी एंटीजन का एक्सपोजर होता है. प्राइमरी रेस्पॉन्स टेक प्लेस व्हेन द होस्ट इज अटैक्ड बाय सर्टेन माइक्रोब फॉर फर्स्ट टाइम. ओके, पहली बार जब किसी भी टॉक्सिक एलिमेंट का या फॉरेन आपका एंटीजन का अगर बॉडी में इंट्रोडक्शन होता है, दिस टाइम द एंटीबॉडीज स्टार्ट टू जनरेट आफ्टर सर्टेन पीरियड. इट टेक्स टाइम, पहले रिकॉग्नाइज करती है एंटीजन को. ओके, दिस टाइप का एंटीजन है, इसके अगेंस्ट क्या बनाना है, टी टाइप सेल्स बनानी है, बी टाइप सेल्स को एक्टिवेट करना है. ये भी अलग अलग होता है कि किसी में टी टाइप इम्यूनिटी डेवलप होती है, किसी में बी टाइप. तो इट टेक्स टाइम, वो पूरी प्रोसेसिंग में टाइम लगता है. तो फर्स्ट टाइम अगर आपको कोई इन्फेक्शन होता है उसमें आपकी रिकवरी थोड़ी स्लो होती है, क्योंकि बॉडी को आइडेंटिफाई करने में और फॉर्म करने में टाइम लगता है. ओके, सो एंड सेकेंड इम्यून रेस्पॉन्स, अगर सेकेंड टाइम आपका सेम एंटीजन या सेम आपका फॉरेन आपका एंटीजन अगर इंट्रोड्यूस होता है तो बॉडी के पास ऑलरेडी देर इज मेमोरी सेल्स, सो इट टेक्स वेरी लेस टाइम टू रेस्पॉन्ड. ओके, सो सेकेंडरी इम्यून रेस्पॉन्स अकर व्हेन एन इंडिविजुअल इज बीइंग अटैक्ड बाय द सेम एंटीजन सब्सिक्वेंटली. इट इज रैपिड प्रोसेस. ओके, ऑलरेडी प्रीवियस सारी प्रोसेसिंग होती है, मेमोरी सेल्स आर देयर, सो इट इज अ रैपिड प्रोसेस. Acquired active immune response takes two distinct forms. We have discussed it is B cell or T cell type. Okay, humoral and cell mediated immune response. Humoral is of B cells and cell mediated is related to T cell. Okay. Okay, this you can say. दिस इज ह्यूमरल इम्यूनिटी, मोस्टली ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अगेंस्ट होती है. ओके, और टी टाइप की जो आपकी सेल, जो आप हम कह रहे हैं सेल मिलिटेड इम्यूनिटी, ये मोस्टली वायरसेस के अगेंस्ट होती है. देर आर सम एक्सेप्शन, पर मोस्टली अगर हम डिवाइड करते हैं तो जो ह्यूमरल एंटीबॉडीज बनती है दैट इज अगेंस्ट बैक्टीरिया. यू कैन सी दिस इज बी सेल, बी सेल आपके कॉन्टेक्ट में आई है एंटीजन, दीज आर एंटीजन. एंटीजन आने के कॉन्टेक्ट आने के बाद इट विल फॉर्म प्लाज्मा सेल, ये एक्टिवेट होकर प्लाज्मा सेल बनाएगी. प्लाज्मा सेल सिक्रेट करेगी एंटीबॉडीज, एंटीजन एंटीबॉडीज के कॉम्प्लेक्सेस बॉडी में फैल मतलब हो जाएंगे, कलेक्ट हो जाएंगे, और अल्टीमेटली एंटीजन एंटीबॉडी के जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं उनको बॉडी रिमूव कर देती है. ओके, थ्रू फेगोसाइटोसिस, थ्रू कॉम्प्लीमेंट. ओके, तो ये बॉडी से रिमूव हो जाते हैं. सेकेंड, इफ यू सी सेलुलर इम्यूनिटी, इट इज ऑफ अगेंस्ट स्पेशली वायरसेस. इसमें भी क्या होता है, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स होती है, मीन्स कुछ सेल्स होती हैं वो पूरे, सपोज हमारी बॉडी में कोई भी वायरस आया, सपोज HBA वायरस आया, ठीक है, हेपेटाइटिस ए वायरस आया, पूरा वायरस को नहीं आइडेंटिफाई करता, जो इसके एंटीजन है पर्टिकुलर उसको सेल्स प्रोसेस करके टी सेल को शो करती है, ठीक है, प्रेजेंट करती है, एंड इट स्टार्ट फॉर्मिंग एंड स्टार्ट रिलीजिंग सम साइटोकाइंस. साइटोकाइंस आई हैव टोल्ड यू दीज आर केमिकल मीडिएटर्स जो बाकी टी सेल्स को कलेक्ट करते हैं, मैक्रोफेजेस को कलेक्ट करते हैं, और उसका अल्टीमेटली फेगोसाइटोसिस हो जाता है और कॉम्प्लीमेंट मीडिएटेड डिस्ट्रक्शन हो जाता है पर्टिकुलर एंटीजन का. ओके, फाइन.